जंगल के पास एक छोटे से कस्बे में बाटुक नाम का भालू रहता था। वह बाकी भालुओं की तरह शोर नहीं करता था। चश्मा लगाकर किताबें पढ़ना और चीजों को ठीक करना उसे पसंद था। लोग जब घबरा जाते, बाटुक शांति से समस्या सुलझा देता। एक दिन स्कूल की लाइब्रेरी बिखर गई। बच्चे रोने लगे। बाटुक आया, मुस्कुराया और बोला, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। उसने किताबें सजा दी और बच्चों को पढ़ना सिखाया। उस दिन सबने सीखा, ताकत शोर में नहीं, समझदारी और धैर्य में होती है।